बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। दोस्तों, वैसे आप लोगों को पता है सर्दी आने वाली है, बल्कि शुरू हो चुकी है। नवंबर का महीना चल रहा है और इसमें जो है बच्चों को, बड़ों को, बूढ़ों को जो है नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और साथ में बलगम आ जाता है सीने पे। तो उसके लिए मैं एक ज़बरदस्त टिप लेकर आई हूँ, वो हम कहवा बनाएंगे। उसके लिए हमें क्या चीज़ें चाहिए, ये दालचीनी है एक, और ये अदरक है, ठीक है, और ये लहसुन है 3 जवे, और ये जो है लौंग है, और ये जो है कहवा चाय है, और ये लेमन है। साथ में हमें हनी चाहिए होगी और हल्दी चाहिए होगी। और इस कहवा से बहुत शिफ़ा मिल जाती है, और इसको मैंने ख़ुद भी 3 से 4 दिन जो है इस टोटके को मैंने अपनाया है और इससे मुझे बहुत रिलीफ़ मिला है। अल्लाह के हुक्म से मुझे शिफ़ा मिली है। तो सोचा आप लोगों को भी ये टिप मैं आप लोगों को भी बता दूं, क्योंकि सर्दी में ये प्रॉब्लम आती है। तो चलिए हम इस टोटकों को बनाने में शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह करते हैं। इस वीडियो को आखिर तक देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने चाय का बर्तन ले लिया है। इसमें जो है मैं 1 कप पानी और साथ में और दूसरा कप, यानी हम 2 कप पानी ले रहे हैं, ठीक है। ये अदरक डाल देते हैं, साथ में जो है दालचीनी, और ये 3 लौंग, और ये लहसुन, ठीक है। और थोड़ा से हम इसमें हल्दी, और इसको अच्छी तरह हम उबाल देते हैं। और साथ में हम जो है ये जो कहवे की चाय है ये हम डाल देते हैं और इसको अच्छी तरह हम उबालने के लिए रख देते हैं। लोग देख रहे हैं उबल रहे हैं, और इसको अच्छी तरह हम उबालेंगे ताकि इसमें ये सारे अदरक, लहसुन और दालचीनी का जो है ये पानी में शामिल हो जाए, और इसके पीने से हमारे जिस्म में जो है खांसी, ज़ुकाम और पुराना से पुराना बलगम भी अगर आपके सीने पे हो तो वो रिमूव हो जाती है। और इसको आपने 2 टाइम यूज़ करना है, 1 कप सुबह पीना है और 1 कप शाम को पीना है। तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि ये कितना ज़बरदस्त कहवा है। ये अच्छी तरह उबल गया। अब मैं इसको जो है कप में डाल देती हूँ। मैं जो है ये कहवा प्याले में निकाल देती हूँ। बहुत ज़बरदस्त, इससे इंशाल्लाह आप लोगों को शिफ़ा मिलेगी। अब मैं इसमें जो है 1 चम्मच शहद मिलाऊंगी। अगर आपको शहद किसी को नहीं पसंद तो आप चीनी भी शामिल कर सकते हो, ब्राउन शुगर भी शामिल कर सकते हो। और अगर किसी को जो है शुगर है तो वो ये जो है चीनी और ये शहद या चीज़ें ना शामिल करें, आप इसको ऐसे भी पी लें, ठीक है। अब इसमें मैं थोड़ा सा जो है लेमन ऐड करूँगी। ये देखें, ये मैं थोड़ा सा इसमें ये मैंने लेमन ऐड कर लिया है। थोड़ा सा हल कर देती हूँ जो मैंने इसमें हनी डाल दिया है, और इसको जो है आपने 2 टाइम इस्तेमाल करना है। तो ये जो है कहवा हमारा रेडी हो गया, और बहुत ज़बरदस्त। आप इनको ज़रूर ट्राई करें, क्योंकि ऐसे भी सर्दी का मौसम आने वाला है और सबको ये प्रॉब्लम पेश आती है। खांसी, ज़ुकाम, बलगम, ये सब चीज़ों के लिए दवा है। तो आप इनको ज़रूर ट्राई करें, 2 टाइम इसको बनाइए। दुबई फूड सीक्रेट चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। फिर कोई अच्छी सी रेसिपी लेकर आप लोगों के सामने हाज़िर होंगी।